व्यूअर्स, मैं हूँ ऋतु। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ कि जो न्यूबॉर्न बेबी है, अगर उनको सर्दी जुकाम हो जाए तब आप क्या कर सकते हो। क्या होता है, न्यूबॉर्न बेबी का जो इम्यून सिस्टम होता है बहुत वीक होता है, बहुत जल्दी बच्चे बीमार हो जाते हैं और कभी कभार आप ऐसी कुछ स्टेप्स गलत ले लेते हो जिसके कारण भी बच्चे को सर्दी जुकाम लग सकती है और फ्रीक्वेंटली बच्चे को सर्दी जुकाम हो जाती है। साल में 2, 3, 4 बार बच्चे का बीमार होना ये नॉर्मल है, ये नेचुरल भी है, क्योंकि इसकी के कारण बच्चे के बॉडी में एंटीबॉडीज़ पैदा होते हैं जो आगे जाके बच्चे को मतलब वायरस से फाइट करने में मदद करती है। पर इससे ज़्यादा अगर बच्चे को सर्दी जुकाम हो जाए तो बच्चे की ग्रोथ में ये रुकावट पैदा करता है, बच्चे की वेट नहीं बढ़ती, बच्चे का डेवलपमेंट भी अच्छे से नहीं होता। तो आपको बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत है और इस वीडियो में हर चीज़ डिस्कस करने वाली हूँ कि अगर आपके बच्चे को सर्दी जुकाम क्यों होती है, अगर हो जाए तब आप क्या कर सकते हो और कैसे इसे प्रिवेंट कर सकते हो। हर चीज़ मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। आई एम श्योर कि आपको इस वीडियो से बहुत सी जानकारी मिल जाएगी जो आपके काम में आ सके। सबसे पहले हम बात करेंगे कि न्यूबॉर्न बेबी को आखिर इतनी जल्दी और इतनी फ्रीक्वेंटली सर्दी जुकाम क्यों होती है। तो इसका सबसे पहला जो रीज़न होता है वो है वीक इम्यून सिस्टम का होना। तो क्या होता है, बड़ों की तुलना में बच्चे की जो इम्यून सिस्टम होती है वो बहुत वीक होती है, इतनी डेवलप नहीं की होती और धीरे धीरे डेवलप करती है, जिसकी वजह से वायरस या कोई भी बैक्टीरिया का बच्चे को इन्फेक्ट हो जाना बहुत ही कॉमन हो जाता है और बहुत ही इजीली हो जाता है। दूसरा जो रीज़न होता है वो है टेम्परेचर का चेंज होना। मतलब अगर आप बच्चे को एसी या कूलर में रखते हो या फैन के नीचे रखते हो और सडन आप रूम से बाहर जा रही हो और बाहर बहुत गर्मी है, तो बच्चे को ये बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं सर्दी जुकाम होने की। और ऐसा ही दूसरा भी है कि अगर आप बाहर गर्मी में बच्चे को लेके गए हो और घर के अंदर आ रहे हो और घर में एसी चल रहा है या फैन चल रहा है, तो बच्चे को सर्दी जुकाम तो लग ही जाएगी, क्योंकि ये जो टेम्परेचर अचानक चेंज होता है इसी के कारण भी ज़्यादातर बच्चे को सर्दी जुकाम होती है। तीसरा जो रीज़न होता है वो है नहाने के बाद बच्चे को एसी, फैन या कूलर के नीचे लाना। तो ये तो बिल्कुल ही गलत है, कभी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बच्चा जब बाथ लेता है ना उस टाइम पे बच्चे की जो बॉडी होती है वो कूल डाउन हो जाती है। और उसके बाद अगर आप मतलब संग बच्चे को एसी, फैन या कूलर के नीचे लाते हो तो बच्चे को तो ये चांसेस बढ़ ही जाते हैं कि बच्चे को सर्दी जुकाम लग जाती है। चौथा जो रीज़न है वो है, हम बहुत सारे ऐसे मदर्स को देखते हैं, ऐसे फैमिलीज़ को देखते हैं जो 6 महीने के बाद ही जब बच्चा सॉलिड स्टार्ट कर देता है तब से ही बच्चे को ठंडा पानी देना स्टार्ट कर देते हैं, या बच्चा जब से खुद से पानी पीने लगता है तो बच्चा रखा हुआ है फ्रिज में, बाहर निकाल के ठंडा पानी पी लिया। ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इस टाइम पे बच्चे की जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत वीक है। मतलब बच्चे की इम्यून सिस्टम डेवलप हो रहे होते हैं 5 साल 6 साल भी लग जाता है। तो 6 महीने के बच्चे को अगर आप फ्रिज का पानी दोगे या ठंडा पानी दोगे तो बच्चे को वैसे ही सर्दी जुकाम तो लगनी ही है। पांचवा जो रीज़न होता है मेरे अकॉर्डिंग वो है, अगर घर के कोई सदस्य को सर्दी जुकाम लग गई है तो उनसे दूर नहीं रखते, सोचते हैं कि क्या सोचेगा, बुरा मान जाएगा। पर ये थिंकिंग आपको चेंज करनी है। मतलब कोई अगर बीमार है, किसी को सर्दी जुकाम लग गई है, तो आपके बच्चे को उससे दूर रखना है, यही अच्छा होता है, क्योंकि बच्चे को बहुत जल्दी वायरस या बैक्टीरिया पकड़ लेती है और ये चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि बच्चे को भी फ्रीक्वेंटली सर्दी जुकाम लगती रहती है। कौन से ऐसे लक्षण हैं जिसको देख के आप पता कर सकते हो कि बच्चे को सर्दी जुकाम लग रही है। सबसे पहला जो चीज़ है वो है स्टफी नोज़। मतलब जब भी बच्चे को सर्दी जुकाम हो जाती है तो बहुत से बच्चे के साथ ऐसा होता है कि बच्चे की नाक बंद हो जाती है, बच्चा सांस नहीं ले पाता। दूसरा जो चीज़ है वो है बच्चे खाना छोड़ देता है। मतलब बच्चा जब भी सर्दी जुकाम में होता है ना, उसको बहुत ज़्यादा इरिटेट होती है, बहुत डिस्कम्फर्ट होती है बॉडी में, जिसकी वजह से जो बच्चे ब्रेस्ट फीड करते हैं या फॉर्मूला फीड करते हैं, ये बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाता है कि बच्चे फीड करना कम कर देते हैं या बिल्कुल ही बंद कर देते हैं। बच्चा सो नहीं पाता, मतलब आप सुला देते हो और बच्चे की नाक बंद है या नाक बह रही है या बच्चे को अंदर ही अंदर थोड़ी डिस्कम्फर्ट हो रही है तो बच्चा सो नहीं पाता, ये भी एक रीज़न हो सकता है। या आप देखोगे कि ज़्यादा सर्दी हो रही है बच्चे को तो बच्चे की नाक बहती है, बहुत ज़्यादा बहती है। स्टार्टिंग में वो कच्चा पानी जैसा निकलता है और जितना ये सीवियर पोजीशन पे जाता रहता है उतनी ये ग्रीनिश होती जाती है या येलोइश होती जाती है। तो इसको आपको समझना पड़ेगा और स्टार्टिंग पोजीशन पे ही आपको इससे ट्रीट करना पड़ेगा। तो आइए जान लेते हैं कि अगर आपके बच्चे को सर्दी जुकाम हो गई है तो आप कैसे होम रेमेडीज अप्लाई करके बच्चे की सर्दी जुकाम को ठीक कर सकते हो और क्या क्या चीज़ें से कर सकते हो जिससे घर पे ही ये ट्रीट हो जाए और आपको डॉक्टर के पास भागने की ज़रूरत ना पड़े।
पहला जो चीज़ आपको करनी है वो है फ्रीक्वेंटली ब्रेस्ट फीड करवानी है, क्योंकि हमारे ब्रेस्ट मिल्क में बहुत ज़्यादा एंटीबॉडीज़ होती है जो बच्चे के बॉडी में अगर पास होती है तो बच्चे को वो उस वायरस से फाइट करने में बहुत हेल्प मिलती है और बच्चे बहुत जल्दी रिकवर कर लेते हैं। दूसरा जो चीज़ है वो है आपको स्टीमर, बच्चे को स्टीमर के अंदर रखनी है, बच्चे को स्टीम देनी है। क्योंकि क्या होता है कि स्टीम देने से बच्चे की स्टफी नोज जो है और रेस्पिरेटरी जो ट्रैक है वो क्लियर हो जाती है। अगर आपके घर में स्टीमर नहीं है तो आपके घर में गीज़र ज़रूर होगा, और अगर गीज़र भी नहीं है तो भी आप एक काम कर सकते हो, पानी को उबाल लो। जब पानी उबलना स्टार्ट हो जाए तो उसमें जो भाप निकलेगी उसके पास में आप बच्चे को बिठा दो। उस भाप से ही बच्चे की नाक से अंदर जाएगी भाप और बच्चे की जो पूरी ट्रैक है वो क्लियर हो जाएगी। तीसरी जो चीज़ आप कर सकते हो वो है नजल ड्रॉप को यूज़ कर सकते हो। उससे क्या होता है, बच्चे की नाक में अगर इसको डालोगे आप, 2-2 ड्रॉप करके डालोगे तो बच्चे की जो स्टफी नोज़ है और जो ट्रैक है जिसमें बलगम जमी रहती है वो सारी क्लियर होती जाती है और बच्चे की नाक बंद नहीं होती। स्पेशली आपको जब बच्चा सोने जाए, जब आप बच्चे को सुलाते हो उस टाइम पे यूज़ करो, तब बच्चा आराम से सो सकता है। अगला जो ट्रिक आप यूज़ कर सकते हो वो है मस्टर्ड ऑयल से मसाज कर सकते हो। आप मस्टर्ड ऑयल में थोड़ा सा अजवाइन डाल दो और थोड़ा सा गार्लिक डाल दो, 2-3 टुकड़े गार्लिक का डाल दो और उसको उस ऑयल को गरम कर लो, मतलब बहुत ज़्यादा ही गरम कर लो ताकि वो जो अजवाइन है और जो गार्लिक ने आपने डाला हुआ है वो ब्राउन हो जाए। और फिर ऑयल को कूल डाउन कर लो और उस ऑयल से बच्चे की पीठ, चेस्ट और पैरों के नीचे और हाथ के नीचे अच्छे से मसाज करो, स्पेशली जब बच्चा सोने जाए। पर हाँ, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि कभी भी इस मसाज को देते वक्त या देने के बाद आधा घंटा तक आपको कभी भी एसी या कूलर के नीचे बच्चे को नहीं रखनी है। अगर आपके लिए पॉसिबल हो तो आप फैन को भी ऑफ कर दो और उस मसाज को दो, और आप पैरों को और हाथों को अच्छे से मिटन्स से ढक दो। और जब पैर और हाथ अच्छे से गर्म हो जाए तब आप फैन और एसी को चला सकते हो और आप कूलर भी यूज़ कर सकते हो। इससे क्या होता है, हमारे बच्चे के बॉडी में एक गर्मी पैदा होती है जिससे जितनी बॉडी में बलगम पैदा हो रहे हैं और हुई है, जमी गई है, वो सारी की सारी गल जाती है और निकल जाती है। अगला जो चीज़ आप कर सकते हो वो है विक्स वेपोर आपको यूज़ कर सकते हो, और ये बच्चे के लिए भी आता है। आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, ये मैं बच्चों के लिए यूज़ करती हूँ, मेरे बच्चे के लिए, और आज भी इसको मैंने अपने घर में स्टोर करके रखा है। कभी भी मैं इसको खाली नहीं जाने देती क्योंकि पता नहीं ये कब मेरे काम के लग जाए। और मैं एक नेज़ल ड्रॉप भी, देखिए ये मैं अपने बच्चे के लिए यूज़ करती हूँ, नेज़ल ड्रॉप है। और स्टार्टिंग में मैं नेज़ो क्लियर यूज़ करती थी, उसके बाद मैंने ऑफ्ट्रिविन का ट्राई किया और आज के डेट में मैं ये यूज़ कर रही हूँ अपने बच्चे के लिए। तो आप ऐसी ही चीज़ों को अपने घर में स्टोर करके रखो ताकि कभी भी अगर आपके बच्चे को सर्दी जुकाम लग जाए तो ये सारी चीज़ आपके पास अवेलेबल हो। तो आप घर पे भी विक्स वेपोरब को वेपोरब को बना सकते हो। विक्स वेपोरब को नहीं, वेपोरब को बना सकते हो। बस आपको थोड़ा सा घी लेना है, 4-5 चम्मच आप घी ले लो, उसमें 1 कपूर डाल दो और उसको थोड़ा सा गर्म कर लो। जब भी कपूर होता है वो पूरा मेल्ट हो जाए घी में, तब उसको आप ठंडा कर लो और आप देखोगे कि एकदम विक्स वेपोरब जैसा वो स्टोर हो जाएगा, वो एकदम जम जाएगा। उसको आप एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लो और जब भी आपके बच्चे को सर्दी जुकाम लगती है तब भी आप विक्स वेपोरब से अपने बच्चे के चेस्ट, पीठ, हाथ के नीचे और पैरों के नीचे अच्छे से मसाज कर दो सोने से पहले, और आप एक मैजिकल इफेक्ट देखोगे अपने बच्चे के ऊपर। आप एक चीज़ क्या कर सकते हो, बच्चे को हमेशा थोड़ा सा बच्चे की हेड को अपराइट पोजीशन पे रख दो। बच्चे के हेड के नीचे एक पिलो रख दो जो थोड़ा सा ऊपर की तरफ हो जाना चाहिए, तो बच्चे को इससे राहत मिलती है। क्योंकि स्टफी नोज हो जाने से कभी कभार बच्चे सांस नहीं ले पाते और बच्चे को बहुत दिक्कत होती है, और हम मदर्स ये कभी नहीं देख पाते कि अपने बच्चे को तकलीफ हो रही है। जब भी बच्चे को कुछ भी होता है, चाहे वो सर्दी जुकाम हो, चाहे वो खांसी हो, चाहे वो बुखार हो, कोई भी चीज़ होती है तो बच्चे को तकलीफ होती है, और न्यूबॉर्न बेबी तो बोल भी नहीं पाते। तो अब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को आराम देने की कोशिश कीजिए। बहुत ऐसे सिचुएशन पैदा हो जाते हैं कि बच्चे को थोड़ा सा भी बीमारी पकड़ ली तो घर वाले पीछे ही पड़ जाते हैं, आजू बाजू में बैठने लग जाते हैं। पर ये चीज़, इससे बच्चे को और ज़्यादा इन्फेक्शन हो सकती है। तो हमेशा इस टाइम पे बच्चे को क्राउड से दूर रखिए, हमेशा एक काम जगह पे बच्चे को रखिए ताकि बच्चे को उससे राहत मिले।
आप अपने पास बच्चे को रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए, बच्चे को सहलाइए, इससे भी बच्चे को आराम मिलती है, क्योंकि डिस्कम्फर्ट की वजह से भी बच्चा कभी कभार रोता रहता है, इरिटेशन बच्चे को होती है। तो माँ से ज़्यादा बच्चे के लिए कोई भी अपना नहीं होता, तो हमेशा अपने बच्चे को सीने से लगा के रखिए जब भी बच्चा आपका थोड़ा सा भी बीमार हो। अगर ये सारी होम रेमेडीज़ अप्लाई करने के बाद भी अगर आपके बच्चे की सर्दी जुकाम नहीं ठीक हो रही है, फ्रीक्वेंटली 3 दिन 4 दिन तक उसके बाद भी बच्चे का सर्दी जुकाम जो है वो चलता जा रहा है और इसके साथ बच्चे की खांसी स्टार्ट हो गई है, तो आपको घर में बिल्कुल भी वेट नहीं करनी है। संग संग बच्चे आप डॉक्टर के पास भाग लो। बच्चे डॉक्टर ही ज़्यादा से ज़्यादा जान पाएंगे कि आपके बच्चे को क्या प्रॉब्लम हो रही है और क्यों सर्दी जुकाम हो रही है। अगर आपको लगे कि ये वीडियो आपके लिए नॉलेजेबल है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही मदर्स और बच्चे से रिलेटेड वीडियोस लाती रहती हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय।